Yeah. He's that cousin. तो मैं इस बॉल में से एक नाम निकालने वाला हूँ, जिसका नाम निकलेगा उसके बारे में मैं एक सच बोलने वाला हूँ, और ये मेरा वर्जन है ट्रूथ एंड डेयर का। भगवान कैसा वो पॉज बना देता है डा। फेविन। फेविन ऐसा लगता है फेविकोल का कजन हो। फेविन। फेविन तुम्हारी इस कंपनी में क्या ग्रोथ हुई है मैं बताता हूँ। पहले तुम व्हाइट ब्लैक शर्ट्स को 1 2 1 2 करके पहनते थे, और अब व्हाइट ब्लैक और ग्रे को 1 2 3 करके पहनते हो। कांग्रेस, वेल डन, वेल डन, वेल डन। You want to come to Enzo Gallery in the evening? It's gonna be fun. Enzo? हाँ. I love that guy. Then come. यार आज फैमिली के साथ 10 बजे कॉल है। अरे we'll be done by then. वसुधा। वसुधा, पर्सनल क्राइसिस के बाद जो तुमने फिलहाल से पलटी लिया ना, that suits you. और डेस्परेशन मेक्स यू लुक हॉट। गले में समझना, मैं शादीशुदा आदमी और बहुत खुश हूँ, लेकिन डिवोर्स के बाद मेरी ये जॉब पे हाथ मत डाल लेना। डेफिनेटली सर। जी but definitely best at Chato. डेफिनेटली नॉट। डेफिनेटली नॉट। Definitely. Focus and work hard, and I hope to see some of you at Newford next semester. Thank you. So, have you got it, cake cutter? Maxing a constant 9th grade, in Newford at 18, marketing internship at a blue chip FMCG or a hot startup, and then head of branding at a big media network, then back to India at 30 as a country head. Nailed it. Lol. तू जानती है ना Brosephine? Everyone here has got the same plan. So, मेरा focus sorted है. Oh, किसने बताया ये? मम्मी ने? मम्मी की मम्मी ने. And why you're nagging me? Hey Kavanya. Hi. Good to see you again. Acha, listen. You didn't RSVP for that party invite? What party? Navya's party. Tonight? Dude, we tagged her on Instagram, no? Yeah, we did. Grace के stress ने ना, like, सबका fuse उड़ा दिया, so we thought we'll kick back a bit. Come? Yeah, man. I'll be there. See you. Party tonight? Yeah, sure, bro. Hi. Hey, hi. I'm here for Kerala Masala, that complimentary one. Sure, sir. Your partner? Partner? Sir, this is a couples massage, 1+1. Baby सो रही है. Sure, sir. Then the charges will be 1,800 plus taxes. नहीं. It's a complimentary. See, यहाँ आपने लिखा है. No, sir. Basically, you pay for one and the other one gets it free. So if you want to go alone, you have to pay 1,800 plus taxes, sir. ठीक है. ये तो चीटिंग हुई ना. आपने स्टार बना के लिखना चाहिए था ना. अगर सिंगल भी जाओगे तो डबल का चार्ज लगेगा. Should I check you in if your partner isn't here? No, let it. मूड खराब कर दिया. आजा गोलू. बेंगलुरु हिला देंगे. रात को मिल रहा है ना? हाँ भैया. ओके. थोड़ी देर में कॉल करता हूँ. ओके. Yo, I've sent you the new data structures. Review them and get back to me, okay, Sandy? Sandy? Who Sandy नहीं है? Macha, I'm super. Oh fuck! You look just like Sandy. He used to work here. Oh, right. New joinee, right? 7 months, bro. आप ही ने तो मेरा इंटरव्यू लिया था. Oh, okay, cool. So tomorrow, 1 p.m. we meet again and review the new codes, okay? But Macha, you will send the Zoom detail or we have to do that? Macha, why Zoom? Only Zoom. आपसे मैं ऑफिस रोज आऊंगा, तो ऑफिस में. Okay. यार प्रदीप भैया is irritating with his messages. I am not going to meet him today. Please मेरे बारे में कुछ बहाना दे देना. Bye, Macha. Bye, Macha. Are you Sandy? No, sir. Shahrukh. अबे साले तो दिमाग खराब हो गया क्या तेरा? पहले ये बता कि एसी का रिमोट कहाँ है? यार मेरे को नहीं पता एसी का रिमोट. ये नहीं सुन. क्या कर रहा है यार? मेरी बात सुन.
तेरे को पता है तू लौंडा है, मेरे को पता है तू लौंडा है, मेरे नुन्नू को नहीं पता तू लौंडा है, ठीक है? इट्स अ वेरी इनोसेंट क्रीचर। तेरे नुन्नू को तोड़ के हाथ में दे दूंगा मैं। बाहर देख कौन है। यार इस गांडू को ना मैं 4 धाम की यात्रा पे भेज दूंगा मैं। उसको धाम यात्रा करनी है तो उसको धाम यात्रा पे छोड़ के आ, ठीक है? इसी बहाने आई विल गेट सम मेंटल पीस। आई कैन फाइनली अकेले बैठ के आई कैन जस्ट क्राई out loud of all the sex I'll be having. So much sex I'll have. गांडू पिछले 2 हफ्ते से तेरा रन्नी रोना सुन रहा हूँ मैं, अब चुप कर। Bro, I'm chill, I'm okay. अपने बाप को मत सिखा चूतिए, पहले रिमोट ढूंढ, मैं उस गांडू को ठीक करता हूँ। साला सुबह सुबह सत्संग मचा के रखा हुआ यहाँ पे। अरे भैया, बड़ी जल्दी उठ गए। कैसे नहीं उठते महाराज, आपने हमारी सुख शांति के लिए इतना भव्य जगराता जो रखा है सुबह सुबह। Is everything okay? You tell. Is everything okay? All good. तुम्हारे घाना में अपने बड़े भैया को सुबह सुबह सुप्रभात नहीं कहते? घाना में नहीं सिखाते तुम्हें? आजो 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 आजो, है ना? Good morning. चूजे, is everything okay? ये टी शर्ट तूने मेरी पहनी है, ये पैंट अब ये मिनियन वाले बॉक्सेस मेरे। ना समीर का शैम्पू, साले इन्फ्लुएंसर है तू, खुद की चीजें इस्तेमाल क्या कर। फैमिली में तो इतना चलता है ना। बेटा फैमिली में क्या क्या चलता है ना मैं दिखाता हूँ भाई। हेलो ओ फैमिली मैन, इट्स नॉट कूल, दिस इज टू लाउड। यहाँ देखना, ये तो तुम दोनों के लिए भी अप्लाई होना चाहिए। क्या बोला तुमने? क्या बोला तुमने? इंसान रात भर मेहनत करके पार्टी करता है और सुबह शांति से सो भी नहीं सकता। यार इस घर में कोई कदर ही नहीं है मेहनत करने वालों की। तू सिगरेट दे यार। यार मैं क्या है, इसको बंद कर ले मेरे भाई, बंद कर ले इसको। पकड़िए। It's waterproof. किक प्रूफ भी है भैया।